नाजरीन आदाब, IAS न्यूज में आप सभी का इस्तकबाल है। जलपली म्यूनसिपालिटी वार्ड नंबर 3 नबील कॉलोनी में 6,50,00,000 की लागत से SNDP नाले के कामों का संग बुनियाद रुकने असेंबली हल्के महेश्वरम सबीता इंदिरा रेड्डी के हाथों अमल में आया। चारशंबे के रोज जलपली म्यूनसिपालिटी के वार्ड नंबर 3 नबील कॉलोनी में काफी सालों से SNDP नाले से आवाम बहुत परेशान थे। रुकने असेंबली हल्के महेश्वरम सबीता इंदिरा रेड्डी व सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की नुमाइंदगी पर SNDP नाले के काम के लिए बजट मंजूर किया गया। 1 फरवरी को वार्ड नंबर 3 नबील कॉलोनी में SNDP नाले का 6,50,00,000 की लागत से बजट मंजूर किया गया। इस संगे बुनियाद के मौके पर रुकने असेंबली हल्के महेश्वरम सबीता इंदिरा रेड्डी के हमरा जलपली म्यूनसिपालिटी चेयरमैन अब्दुल्ला बिन अहमद सादी, वार्ड नंबर 3 काउंसलर अहमद कसादी, जलपली म्यूनसिपालिटी वाइस चेयरमैन सैयद यूसुफ पटेल, वार्ड नंबर 2 काउंसलर जफर बॉम, जलपली म्यूनसिपालिटी BRS पार्टी प्रेसिडेंट इकबाल बिन खलीफा, एक्स वॉइस MPP उमर बॉम के अलावा दीगर भी मौजूद थे। रुकने असेंबली हल्के महेश्वरम सबीता इंदिरा रेड्डी, जिन्होंने महेश्वरम हल्के के जलपली म्यूनसिपालिटी के इलाके नबील कॉलोनी के मकीनों को सैलाबी पानी के मसले को मुस्तकिल हल करने के लिए सख्त मेहनत की है और आज इस SNDP नाले को दोबारा से डिज़ाइन किया है। बादजा मीडिया से बात करते हुए रुकने असेंबली हल्के महेश्वरम सबीता इंदिरा रेड्डी ने कहा कि नबील कॉलोनी की 14 कॉलोनियों को इस मसले का सामना है। सैलाबी सूरत हाल के बायस अवाम की जिंदगियाँ दरहम बरहम होकर रह गई हैं। इनके मसले के मुस्तकिल हल के लिए KCR ने हर तालाब के नीचे SNDP नाले की तामीर का हुक्म दिया था। उन्होंने अहदेदारों को हिदायत दी कि वो इन कामों को तेज़ रफ्तारी से मुकम्मल करें और मियार को बरकरार रखें और उन्हें आवाम तक पहुंचाएं। उन्होंने इन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा किया जो 2 साल से इतने बड़े मसले का सामना कर रहे हैं और इस मसले को हल करने में ताउन किया है। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए IAS न्यूज़ चैनल को। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, फेसबुक पर फॉलो ज़रूर करें। చాలా రోజుల నుండి నబీల్ కాలనీలో ఉన్న ప్రాబ్లం ఏదైతే ఉందో ఇక్కడ కాలనీ వాళ్ళు నబీల్ కాలనీతో పాటు 14 కాలనీల వరకు ఈ ప్రాబ్లం ఫేస్ చేస్తూ ఉన్నారు। గతంలో KCR గారు ముఖ్యమంత్రిగా ఉన్నప్పుడు గత ప్రభుత్వ హయాంలో చెరువులకి SNDP నాలాలు వేయాలనేది KCR గారి ఆలోచనతోని హైదరాబాద్ చుట్టుపక్కల ఉన్న అన్ని చెరువుల నుండి కూడా SNDP నాలాలు ఏర్పాటు చేసుకోవడం జరిగింది। దాంట్లో కొంతమంది కుంట నుండి గుర్రం చెరువు వరకు దాదాపుగా 10 crores తో వర్క్ ఆన్ గోయింగ్ ఉంది, దాన్ని పూర్తి చేయాలని ఒకటి। రెండవది చంద్రాయణగుట్ట నుండి వచ్చిన వాటర్ డ్రైన్ వాటర్ అంతా నబీల్ కాలనీ ద్వారా పోయి ప్రాబ్లం అవుతుంది అన్నప్పుడు ఇక్కడ నబీల్ కాలనీలో కూడా SNDP నాలా ఏర్పాటు చేయాలని అనుకుంటున్న సందర్భంలో నాలా ఇక్కడ నుండి తీసుకెళ్ళి కొంతమంది కుంట నుండి వస్తున్న నాలకి అటాచ్ చేద్దాం అనుకున్నా కూడా అటు నుండి ఇటు నుండి డ్రైన్ వాటర్ ఎక్కువైపోతాయి కాబట్టి ఇది సపరేట్ ఒక నాలా తీసుకోవడం జరిగింది। 6.5 crores తోని టెండర్ అయిపోయి ఈరోజు గ్రౌండ్ గాడానికి 2-3 డేస్లలో స్టార్ట్ చేయడానికి ఈరోజు మొదలు పెట్టడం జరిగింది। చైర్మన్ గారు అబ్దుల్లా గారు, అదే వైస్ చైర్మన్ గారు, స్థానిక కార్పొరేటర్ కసాడి గారు, అందరికీ కూడా స్థానిక మిగతా కార్పొరేటర్స్ కౌన్సిలర్స్ అందరు కూడా వారితో పాటు నబీల్ కాలనీకి మిగతా కాలనీ వాళ్ళందరికీ ముందు థ్యాంక్స్ చెప్తున్నాను। ఎందుకంటే 2 ఇయర్స్ నుండి ప్రాబ్లం ఫేస్ చేస్తూ కూడా వెయిట్ చేస్తూ మా మీద నమ్మకంతో వెయిట్ చేస్తూ పని అవుతుందని నమ్మకం పెట్టినందుకు వాళ్ళకు ముందు థ్యాంక్స్ చెప్తున్నాను। చాలా తొందరలో వాళ్ళ నమ్మకాన్ని నిలబెట్టుకునే దిశగా ఎవరు ఎన్ని మాటలు మాట్లాడినా ఎవరెన్ని రకాలన్నా ఎన్నికలప్పుడు కూడా మా వెంట నిలబడి సపోర్ట్ చేస్తున్నారు, వారికి థ్యాంక్స్ చెప్తూ చాలా తొందరలో దీన్ని పూర్తి చేసి వాళ్ళకి అందించడానికి ఈరోజు నాకు కూడా మర్చిపోని రోజు। KCR గారు ఈరోజే MLAగా ప్రమాణ స్వీకారం చేశారు, సో అక్కడ నుండి స్టేట్ ఇక్కడికి రావడం జరుగుతుంది। వీళ్ళందరూ తొందర పూర్తి చేసి దీన్ని అందించడానికి స్థానిక కౌన్సిలర్, అదేవిధంగా చైర్మన్, వైస్ చైర్మన్, లోకల్లో ఉన్న అసోసియేషన్ సంబంధించిన కాలనీ అసోసియేషన్ వాళ్ళు కూడా కోఆపరేట్ చేసి ఆజ్ హమారే లియే బహుత్ మసర్రత్ కా దిన్ హై క్యూంకి ఆజ్ నబీల్ కాలనీ SNDP కా వర్క్ ఆజ్ ఇఫ్తితా अमल में आया हमारे सबीता अंडरडी मैडम के हाथों। मैं यकीनन यहाँ के लोगों का शुक्र गुज़ार हूँ जो हम पे भरोसा कर 2 साल इतने तकालीफ से आप यहाँ पर रहे, हमारे पे भरोसा करें कि हम इंशाल्लाह काम कराएंगे। बल्कि आज अल्हम्दुलिल्लाह वो आज दिन आ चुका है जो हमारे मोहतरमा मैडम और हमारे असदुद्दीन ओवैसी साहब की नुमाइंदगी पर पूरे 6.5 करोड़ का जो काम हुआ है SNDP का, यकीनन हम शुक्रगुज़ार हैं मैडम का, असद साहब का, तमाम जितने भी यहाँ पर हम लोगों ने काम किए मिलजुल कर, और उससे ज़्यादा मैं हमारे अवामुन्नास जो यहाँ के नबील कॉलोनी के लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमेशा हमारे साथ शाना बशाना ठहर कर हमसे नुमाइंदगी करे, हमसे लड़े, हमसे बहस करे।
लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज काम का अख्तिताम है। आज इंशाल्लाह काम कल से शुरू हो जाएगा, ख़त्म भी जल्द से जल्द करने की कोशिश करेंगे। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे अहमद कसादी साहब का और तमाम हमारे ज़फरवाम, तमाम हमारे वाइस चेयरमैन, जितने भी जहाँ पर यहाँ मिल के जो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज नबील कॉलोनी SNTP का नाला, जो नबील कॉलोनी कमान से लेके गुरम शुरू तक 6.5 करोड़ का काम। वजह यह है कि पहले 3.25 करोड़ रुपये सेंशन हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बैरिस्टर सदुद्दीन नवेजी साहब और MLA महेश्वरम सविता इंद्राइडी मैडम साहब की साहिबा की बड़ी कोशिश की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह नाला और चौड़ा करने से 6.5 करोड़ रुपये मंजूर कराए। और देर होने की वजह यही है कि जो SNTP का नाला जो ग्रीन सिटी ड्रीम सिटी से जो आ रहा था वो बिल्कुल सेपरेट करे और यहाँ का नाला सेपरेट करे। अल्हम्दुलिल्लाह वो 10 करोड़ का काम और ये 6.5 करोड़ का काम। मैं तमाम नबील कॉलोनी और मेट्रो सिटी के, इसमें करीब 14-15 कॉलोनी रिलीज हुए जो यहाँ पे जो मुतासिर हो रहे थे, तमाम नबील कॉलोनी और मेट्रो कॉलोनी के तमाम लोगों जो कॉपरेट करे हमारे साथ, तमाम लोगों का शुक्रिया। और उस्मान मिस्री और उनके ब्रादर्स, तमाम ब्रादर्स का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमेशा हम बोलने पर उनकी ज़मीन में से हमको नाले के लिए जगह दिए। इंशाल्लाह और मजीद काम बाकी है, जो सेंशन भी हो चुके हैं जो मैडम के जरिए, हमारे चेयरमैन अब्दुल्ला सादी साहब के जरिए, और रोडों के काम इंशाल्लाह वो भी जल्द से जल्द हम कराने की कोशिश करेंगे। मैं तमाम लोगों का और हमारे वाइस चेयरमैन अब यूसुफ पटेल साहब का भी और तमाम मेरे काउंसलर साथी जफर बाम, हमारे उमर बाम, ये तमाम काउंसलर्स का, शमशुद्दीन भाई, इकबाल भाई, बिन खलीफा, तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमेशा मेरा कॉपरेट करें अल्हम्दुलिल्लाह इस काम के लिए। इंशाल्लाह ये काम जल्द से जल्द शुरू हो रहा और जल्द से जल्द खत्म होएगा इंशाल्लाह। तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जलपल्ली म्युनिसिपल नबील कॉलोनी में जो 2 साल से परेशानी थी यहाँ पर, वो परेशानी को देखकर यहाँ पर 6.5 करोड़ रुपए की लागत से आज यहाँ फर्नीचर रखा गया है। युवा के हाथों से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे MLA मैडम का और हमारे चेयरमैन साहब का और हमारे अहमद कसादी साहब का, जो हमेशा आवाम के दरमियान में रहकर यहाँ पर अच्छे बुरे में हमेशा साथ में रहते हैं, क्योंकि बारिश में भी, कोरोना में हमेशा भाई मेरे साथ में रहकर यहाँ पर काम करते हैं। मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि यहाँ के आवाम को जो